आज पूरा खेत जोतना है। चिंता मत करो बाबूजी, सब हो जाएगा। अरे हल्क, ट्रैक्टर का सपना मत देख। मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। ये बहुत महंगा है, एक दिन यही मेरा होगा। शहर में एक खतरनाक दैत्य, इनाम 30 लाख। मैं इसे रोकूंगा। हल्क। तुम सच्चे हीरो हो। ताकत और मेहनत साथ हो तो सपना सच होता है।